एक बार की बात है, हरे भरे जंगल में एक हाथी रहता था। नाम था गजू। गजू बहुत ताकतवर था, लेकिन थोड़ा धीमा और गंभीर स्वभाव का था। उसी जंगल में एक बंदर भी रहता था। नाम था मिंकू। मिंकू बहुत चालाक, फुर्तीला और बातूनी था। दोनों की आदतें एक दूसरे से बिल्कुल। एक दिन मिंकू ने कहा, गजू भाई, तुम हर वक्त इतने धीरे धीरे चलते हो, कभी कुछ नया करने का मन नहीं करता क्या? गजू मुस्कुराया, अरे मिंकू, हर चीज में जल्दी नहीं करनी चाहिए। धीरे धीरे चलो तो जंगल की ठंडी हवा का मजा आता है। मिंकू हंसते हुए बोला, अरे नहीं गजू, जिंदगी में स्पीड जरूरी है। देखो मैं कैसे पेड़ से पेड़ कूदता हूं, कितनी आजादी है। दोनों हंसते हंसते एक बड़े बरगद के पेड़ के नीचे बैठ गए। वहीं से उनकी सच्ची दोस्ती की शुरुआत हुई। एक दिन गजू तालाब के किनारे गन्ने खा रहा था। मिंकू पेड़ से उतरकर आया और बोला, गजू भाई, जरा गन्ना तो दो। गजू बोला, तू तो हमेशा मेरे गन्ने खा जाता है, कभी खुद कुछ लाता नहीं। मिंकू बोला, अरे भाई, दोस्ती में तेरा मेरा क्या। दोनों हंसे और मिलकर गन। अगले दिन मिंकू केला लेकर आया। उसने कहा, आज मेरी तरफ से गजू भाई। गजू ने मुस्कराते हुए कहा, वाह, अब तो सच में तू अच्छा दोस्त बन गया। एक दिन भारी बारिश होने लगी। गजू तो अपने बड़े शरीर से किसी भी पेड़ के नीचे खड़ा हो जाता था, पर मिंकू को बचने की जगह नहीं मिली। वह ठंड से कांपने लगा। गजू ने देखा और तुरंत अपनी बड़ी सूंड से पत्तों का छाता बनाकर कहा, आ मिंकू, मेरे नीचे खड़ा हो जा। मिंकू बहुत खुश हुआ, गजू भाई, तुम तो सच्चे दोस्त हो। उस दिन से मिंकू ने तय कर लिया कि वो हमेशा गजू के साथ रहेगा। कुछ दिन बाद, जब दोनों जंगल में घूम रहे थे, अचानक झाड़ियों से एक बड़ा सांप निकला। वह सीधे मिंकू की ओर बढ़ा। मिंकू डर के मारे पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन सांप ने उसकी पूंछ पकड़ ली। गजू ने यह देखा और तुरंत अपनी सूंड से सांप को पकड़ा और दूर फेंक दिया। मिंकू कांपता हुआ बोला, अगर तुम न होते तो आज मेरा क्या होता? गजू ने कहा, दोस्त वही जो मुश्किल वक्त में साथ दे। एक दिन जंगल में शेर आया और दहाड़ा, कौन है जो मेरी नींद में शोर कर रहा था? असल में मिंकू पेड़ पर झूलते झूलते शोर मचा रहा था। शेर गुस्से में उसकी तरफ बढ़ा। मिंकू डर के मारे पेड़ की सबसे ऊंची डाल पर चढ़ गया। गजू तुरंत वहां आया और शेर के सामने खड़ा हो गया। राजा शेर, मिंकू ने गलती से शोर किया था, माफ कर दो। शेर ने कहा, गजू, तेरे लिए छोड़ रहा हूं इसे, वरना इसे सबक सिखा देता। शेर चला गया और मिंकू नीचे उतरा। उसने गजू को गले लगा लिया। कुछ दिन बाद मिंकू ने गजू से कहा, गजू भाई, मैं हमेशा सोचता था कि समझदार वही होता है जो तेज चलता है, पर अब समझ आया कि असली ताकत सहनशीलता और समझदारी में होती है। गजू मुस्कुराया, और मुझे भी तुमसे बहुत कुछ सीखने को मिला, जैसे हर पल में खुशी ढूंढना। दोनों हंसते हुए तालाब के पास बैठ गए। सूरज ढल रहा था, पक्षी घर लौट रहे थे, और दोनों दोस्त अपने दिन भर के किस्से सुनाकर हंसी मजाक करने लगे। एक समय की बात है, हरे भरे और विशाल जंगल में एक बहुत बड़ा और समझदार हाथी रहता था। उसका नाम था गजाधर। गजाधर बहुत बलवान था, लेकिन उसका दिल सोने जैसा था। वह किसी को भी दुखी नहीं देख सकता था। जंगल के सभी जानवर उसे प्यार करते थे, क्योंकि वह हमेशा सबकी मदद। उसी जंगल में एक शरारती बंदर भी रहता था। नाम था चंचल। चंचल का काम था पेड़ों पर झूलना, इधर उधर कूदना और हर किसी से मजाक करना। कभी किसी के सिर पर फल फेंक देता, तो कभी पेड़ों से झूलते हुए किसी का टोपी या खाना चुरा लेता। लेकिन दिल से वह बुरा नहीं था। एक दिन की बात है, गजाधर हाथी जंगल के तालाब की ओर पानी पीने जा रहा था। गर्मी का मौसम था, सूरज सिर पर तपा रहा था। रास्ते में उसने देखा, एक छोटा सा बंदर पेड़ पर बैठा रो रहा है। गजाधर ने पूछा, अरे छोटे, तुम क्यों रो रहे हो? बंदर ने कहा, भाई, मेरा केला गिर गया था नीचे, और जब मैं लेने गया तो सांप ने काटने की कोशिश की। अब मैं भूखा हूं और डर गया हूं। गजाधर मुस्कुराया और बोला, बस इतनी सी बात, तुम डरो मत, मैं तुम्हारे लिए केले तोड़ लाता हूं। उसने अपनी लंबी सूंड से ऊंचे पेड़ से कई केले तोड़कर बंदर के पास रख दिए।
बंदर की आंखों में खुशी छलक आई। उसने कहा, धन्यवाद दोस्त, तुम तो बहुत अच्छे हो। मेरा नाम चंचल है। गजाधर बोला, और मेरा नाम गजाधर। अब से हम दोस्त। इस तरह शुरू हुई एक बड़ी और अनोखी दोस्ती हाथी और बंदर की। अब रोज दोनों साथ रहने लगे। गजाधर तालाब से पानी लाता और चंचल पेड़ों से फल तोड़ता। दोनों साथ खाते, खेलते और जंगल में घूमते। एक दिन बंदर बोला, गजा भाई, आज मजा आएगा, चलो सब पर पानी छिड़कते हैं। हाथी हंसते हुए बोला, ठीक है, लेकिन किसी को दुख नहीं देना। दोनों तालाब में गए, पानी भरकर लौटे और सब पर छिड़क दिया। मोर पर, खरगोश पर, यहां तक कि शेर की पूंछ पर भी। शेर गरज उठा, कौन है ये? चंचल डरकर पेड़ पर चढ़ गया और बोला, गजा भाई, अब तुम देखना। शेर ने जब गजाधर को देखा तो शांत हो गया। अरे गजाधर भाई, तुम हो तो ठीक है, वरना किसी और को छोड़ता नहीं। गजाधर ने धीरे से कहा, माफ करना शेर भाई, गलती से पानी उछल गया था। शेर चला गया, पर गजाधर ने चंचल को समझाया, दोस्ती में मजाक अच्छा है, लेकिन किसी को नाराज करना सही नहीं। चंचल ने सिर झुका लिया, अब नहीं करूंगा गजा भाई। समय बीतता गया। एक दिन घने बादल छा गए। बरसात शुरू हुई। बिजली, गरज और तेज हवाएं। सारे जानवर अपने अपने घरों में छिप गए। बंदर तो पेड़ पर रहता था, उसके लिए बारिश कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन इस बार बारिश रुक ही नहीं रही थी। पेड़ की टहनियां टूटने लगीं। बंदर डरकर बोला, गजा भाई, मेरा पेड़ टूटने वाला है। गजाधर ने तुरंत सूंड उठाई और चंचल को अपनी पीठ पर बिठा लिया। डर मत, मैं हूं। वह उसे लेकर एक बड़ी गुफा की ओर भागा। वहां दोनों ने रात बिताई। चंचल ने कहा, गजा भाई, अगर तुम न होते तो मैं आज जिंदा न रहता। गजाधर मुस्कुराया, दोस्त इसी काम आता है। कुछ महीनों बाद जंगल में एक भूखा शेर आया। वह जंगल का पुराना राजा नहीं था, बाहर से आया था और बहुत हिंसक था। उसका नाम था दम्भी। वह हर दिन किसी न किसी जानवर को पकड़ लेता। जंगल में डर फैल गया। एक दिन उसने गजाधर को देखा और बोला, तुम इतने बड़े और ताकतवर हो, फिर भी किसी की रक्षा नहीं करते। गजाधर ने शांति से कहा, मैं हिंसा नहीं चाहता, लेकिन अगर किसी को नुकसान पहुंचाओगे तो चुप भी नहीं रहूंगा। शेर हंस पड़ा, देखता हूं तुम्हारा बल कितना है। वह झपट पड़ा, लेकिन गजाधर ने अपनी सूंड से उसे हवा में उछाल दिया। शेर गिरा, पर फिर झपटा। तभी ऊपर पेड़ों से चंचल बंदर आया। उसने शेर की आंखों में मिट्टी फेंक दी। शेर कुछ नहीं देख पाया और गजाधर ने जोर से चिंघाड़ा। सारे जानवर दौड़ आए। शेर भाग खड़ा हुआ। उस दिन से जंगल के सारे जानवरों ने कहा, हाथी और बंदर ने हमें बचा लिया। शेर के भाग जाने के बाद जंगल के जानवरों ने बैठक की। सभी ने मिलकर कहा, हमें ऐसा राजा चाहिए जो सबका भला करे, सबको साथ रखे। सभी ने एक स्वर में कहा, हमारा राजा होगा गजाधर। गजाधर ने हाथ जोड़े और कहा, मैं राजा नहीं, सेवक बनना चाहता हूं, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो मैं सबका रखवाला बनूंगा। बंदर ने हंसते हुए कहा, और मैं उसका मंत्री बनूंगा। सब हंस पड़े। अब जंगल में नए नियम बने। किसी पर अन्याय नहीं होगा, कोई किसी को डराएगा नहीं और सब एक दूसरे की मदद करेंगे। दिन बीतते गए। गजाधर और चंचल अब जंगल के सबसे प्रिय दोस्त बन चुके थे। जहां गजाधर ताकत से काम करता, वहीं चंचल अपनी चतुराई से हर मुश्किल सुलझा देता। एक दिन गजाधर ने कहा, जानता है चंचल, तू छोटा है लेकिन दिमाग बड़ा रखता है, और मैं बड़ा हूं पर तेरे बिना अधूरा हूं। चंचल ने मुस्कुराकर कहा, और तुम न होते तो मैं कब का पेड़ से नीचे गिरकर कहीं खो गया होता। दोनों ने जोर से हंसते हुए कहा, दोस्ती में न बड़ा होता है न छोटा, बस दिल बड़ा होना चाहिए।